तो हाय गाइस, वेलकम टू माय चैनल। आज हम आए नेहरू प्लेस अपने भाई का पीसी बिल्ड करने। तो एक गेमिंग पीसी बिल्डर रहेगा नेहरू प्लेस के अंदर, आप देख सकते हो। तो 70,000 रुपीज़ का पीसी बिल्ड रहेगा। एक मस्त सा गेमिंग पीसी बनाएंगे, क्या बोलते हो? लोअर बजट के अंदर, वो भी। हाँ, सो चले फिर आज रेडी। चलिए, जैसे जैसे कोई भी शॉप मिलती है आपको प्राइसिंग वगैरह सब देंगे। कैमरा वगैरह अलाउड नहीं होता है यहाँ पे। जिस भी शॉप पे हमारा कंफर्म होता है तो उस शॉप पे हम आपका वीडियो शूट करके दिखाते हैं। बाकी नेहरू प्लेस के हम मिड में अभी यहाँ से ऊपर जाते हैं, पहले टाइम देखते हैं क्या रहता है। तो अभी हम आ गए इन्फिनिटी गैजेट्स पे। सो आप ये देख सकते हो, नेहरू प्लेस में शॉप है ये, एंड काफ़ी अच्छा फेमस शॉप है। आप यूट्यूब पे डालोगे तो आपको उसके बारे में रिव्यू मिलेगा। वो भी लो बजट के अंदर हम बना रहे हैं गेमिंग पीसी। सो अभी हमने सारे आइटम्स मंगा लिए, चलते हैं अंदर, पता लगेगा क्या क्या आइटम्स हैं। सारा ओपन करके आपको पीसी बिल्ड दिखाते हैं। 70,000 समथिंग में पीसी बन रहा है। i5 13 जनरेशन रहेगा एंड विदाउट ग्राफिक कार्ड है। दो अभी ग्राफिक कार्ड बाद में लेंगे। एंड सो ये शॉप है। सो भैया कहाँ पे पड़ती है आपकी शॉप? ये बताओ जरा सा। ये भैया हमारी शॉप पड़ती है नेहरू प्लेस में, बैक साइड ऑफ सत्यम सिनेमा, फर्स्ट फ्लोर, दो हिल चैम्बर। अब दो हिल चैम्बर में क्या है ना ब्रो, दो एंट्री होती है, एक पीछे से बैक साइड से, एक फ्रंट से। तो आपको फ्रंट वाली साइड से आना है। हम बैक से आ गए थे। आप बैक से आ गए थे तो फ्रंट से आना है। फ्रंट पे इन्फिनिटी गैस का बोर्ड आपको दिख जाएगा बैक साइड ऑफ सत्यम सिनेमा। सो ये है हमारा पीसी, हमने ये डिसाइड करा है। कैबिनेट कैसा है? कैबिनेट ठीक है ये? कैबिनेट बहुत सेक्सी भाई। ठीक है। सो अभी जितने भी फेरिफेरल्स आते हैं आपको दिखाते हैं एक बार। ये कुछ हेडफोन हम टेस्ट कर रहे हैं यहाँ पे इनके पीसी में। काफ़ी अच्छी शॉप है, आप यहाँ पे आके आराम से इन पे अपने जितने भी चीज़ें हैं वो टेस्ट कर सकते हो। उनके पास पीसी में रनिंग पीसी रहता है, गेम्स वगैरह खेल के देख सकते हो आप। एंड ये कुछ ऐसा है, ये रिवोल्यूशन 1 है एंड कुछ ऐसा ही दिखने वाला है हमारा पीसी। हेलो, जैसे अभी प्रोडक्ट्स आते हैं हम आपको दिखाते हैं। पीसी का कैबिनेट है हमारा। एंड कौन सा ये? मिड 220 एयर है ये। एंड ये इसमें लग रहा है हमारा AIO, जो कि कूलर मास्टर के साइड से आता है। ML240L RGB रहेगा ये। i5 13 प्रोसेसर है, इसमें आपको 14 कोर एंड 20 थ्रेड्स मिल जाते हैं। 13 जनरेशन प्रोसेसर है। एंड ये सर्कल गेमिंग की साइड से हम लगा रहे हैं PSU। एंड ये 80+ ब्रोंज है। एंड इसमें आपको RGB मिलती है, राइट भैया? एंड इसके पीछे वाला ग्लास भी ये RGB है। ठीक है। सो अभी बिल्ड हो रहा है ये हमारा AIO कूलर मास्टर। ये रेडिएटर है इसका एंड ये इसका पंप है, ये ग्लो करेगा, राइट? इसके फैंस RGB फैंस रहेगी। कार्ड आपको कौन सा चलेगा? वाह, खोलना भी एक बार इसे। हाँ, देखो यार, आपको एक चीज बता दो, MSI में ना बाहर सील नहीं आती कभी भी। MSI में हमेशा अंदर ये वाली सील होती है। तो ये चीज भी आपके लिए इंफॉर्मेटिव है बहुत। लोग सोचते हैं बाहर भी सील होती, नहीं होती। MSI में अंदर होती है, यहाँ पे ऐसी ब्लैक कलर की। ये रहा हमारा बोर्ड, इसमें 2 हीट सिंक मिलते हैं ना SSD के लिए। हीट सिंक मिलती है, प्लस ये VRM सेक्शन ये भी स्ट्रॉन्ग मिलता है। हाँ, तो इसी की वजह से लोग इस बोर्ड को प्रेफर करते हाँ, हैं। इसमें आपको USB-C टाइप भी मिल जाती है। ये USB-C टाइप हो गया आपका। 4 जैक हो गए। बोर्ड या नहीं यार, एंड 2 हीट सिंक। अगर आप ये बाहर से भी खरीदने जाओ हीट सिंक तो कम से कम 2,000 रुपये 3,000 की हीट सिंक आती है खाली। काफ़ी अच्छी मदरबोर्ड है। लिटा लेते हैं ना इसको। सही है ना वैसे तो। गोल्ड में शायद गोल्ड से पूरा मूल्य है। हो गया हमारा चेंज। जैसे हमने AIO यहाँ पे लगाया तो यहाँ पर रैम हमारी फिक्स नहीं हो पा रही है बिकॉज AIO ऊपर आ नहीं रहा है। तो उन्होंने ऑप्शन दिया कि आगे AIO लगा लो। सो हमने सोचा कि कैबिनेट ही चेंज कर देते हैं। सो अब हम ले रहे हैं गैलेक्स का कौन सा रेवोल्यूशन 5। इसमें आराम से ऊपर आपका 240 mm का रेडिएटर आ जाएगा। अच्छा होता है। एंड इसमें आपको रैम भी फिक्स हो जाएगी। सो ये कुछ ऐसा दिखता है।
तो इसमें लगाएंगे अब। और ये आ गई हमारी SSD क्रूशियल की P3 है एंड रीड एंड राइट इसकी 3500 एंड 3000 इसकी राइट स्पीड है, 3500 इसकी रीड स्पीड है। बचता है ना, तो अपन लोग एक और लगवा लेंगे। चलो फिर फाइनली इसमें फिट आ गया ये ना। रैम को दिक्कत हुआ, काफ़ी गैप मिल गया ना। गैप अच्छा खासा काफी अच्छा भी लग रहा है। सब बिल्ड हो रहा है PC, बस सब पावर सप्लाई रह गई है, पावर सप्लाई लगेगी। ये कंप्लीट हो गया है, so कुछ ऐसा दिख रहा है। ये रैम AIO मदरबोर्ड। अब इसमें बायोस अपडेट करेंगे एंड देन चला के देखते हैं। सो ये फाइनली डन हो गया PC आपका। ऊपर लग गया है AIO, एक 8GB रैम लगी है, अभी 8GB एक और लगानी है। एंड ये आपका यहाँ से, इसमें नीचे लाइट है बट दिखती नहीं है। तो इसका लुक इन्फिनिटी गैजेट से मैंने बनवाया ये नेहरू प्लेस में, राइट। काफ़ी अच्छी शॉप है, इस पर आप आ सकते हो।